لله الذي لم يزل لمن حيا قيوما سميعا بصيرا بصيرا قديرا قديرا والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والبرهان الرشيد وما من غائبة في السماء والأرض إلا في كتاب مبين قال الله قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه صدق الله مولانا العظيم والثناء رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما تمام يا باب محبت نادر السلام پیش کرو الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا نبي الله وعلى آلك وصحبك يا سيدي يا رحمة للعالمين اللہ خالق کائنات رب لم یسل وحدہ لا شریک ذاتی حمد و ثنا حضور نبی پاک صاحب الاولاک حضور تاجدار مدینہ سرور قلب و سینہ امام الانبیاء حبیب کبریا احمد مجتبی محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم آپ دی ذات با مقدس رسالت ما آپ دی اندر عاجزانہ غلام انا درود و سلام پیش کرن تو بعد نہایت واجب الاحترام بزرگو دوستو قابل قدر نوجوان ساتھیو اج دی بابرکت محفل با سلسلہ جشن نزول قرآن اور تکمیل قرآن دے سلسلے دے اندر جاری اور ساری ہے جس دے اندر اسی سب احباب حاضر ہیں اللہ رب العزت دی بارگاہ دے اندر دعائے اللہ تعالیٰ سارے ساریاں دا بیٹھنا اپنی پاک بارگاہ دے اندر شرف قبولیت فرمائے میری جماعت دی عظیم نمور خطیب خطیب اہل سنت خطیب پاکستان حضرت علامہ مولانا الحاج محمد شریف نوری صاحب دا متبرکات ملالیہ بار تشریف فرمائے تو مہربانی فرما کے اندر تشریف لے آؤ اسٹیج دی زینت بنو ایڈا ظلم نہ کریا کرو لوگ کے بہن والا اگے ماشاءاللہ تشریف لیاؤ تو برادران اسلام بہت ہی مبارکباد دے مستحق نے حافظ محمد سلیمان لطیف انہاں دے والد محترم بھائی محمد لطیف صاحب انہاں دے عزیز و اقارب انہاں دے مامو جان ڈاکٹر عبد المجید صاحب کہ انہاں دے اس بیٹے نے اللہ دے پاک فضل و کرم دے نال اللہ دی پاک اور لاریب کتاب نو سنایا اور اپنے سینے دے اندر محفوظ کیتا اللہ تعالیٰ قرآن پاک دے ہر لفظ ہر حرف زبر زیر پیش دے بدلے اس بچے نو کامیابیاں نصیب فرمائے اچیا کو آمین آن والے وقت دے اندر مستقبل دے اندر اللہ تعالیٰ اس بچے نو با عمل کاری قرآن با عمل عالم دین میں دعا کراں گا اس اسٹیج نو اتھے روکنا بلکہ نو عالم دین بھی بنا نالے حافظ قرآن ہوئے بڑا سونا قرآن پڑھیا ہے حافظ صاحب نے بہت سونا بہت اعلیٰ تو اللہ تعالیٰ اس بچے نو آن والی زندگی دے اندر اس تو زیادہ قرآن پاک دی محبت الفت دے اندر استقامت عطا فرمائے برادران سلام اج دی رات بہت ہی مقدس افضل اور اعلیٰ رات ہے
और ये रातां जिहड़ियां मिलियां ने ये कमली वाले दे सदके नाल। अज असा जिक्र करना है कुरान और सहबे कुरान। आज दी ओ रात है जिस रात नू अल्लाह ने कुरान मजीद बुरहान रशीद नू मुकम्मल फरमाया। आज दी रात जिस तरह आप मुकम्मल सुने हैं ना, इस तरह अल्लाह ने इस कुरान करीम नू मुकम्मल नाजिल फरमाया, मुकम्मल किया। ये वो अजमतों वाली रात है। साबिका अंबिया अलैहिस्सलाम दे एक नबी दा उम्मती है, वली है, जिसका नाम है शमाउन रहमतुल्लाह अलैह। शमाउन, इस बंदे दी अजमत सुनो, अल्लाह दा वली, पहले नबी अंबिया अलैहिस्सलाम दे एक नबी दे विचों एक नबी दा उम्मती है, ते एडा पारसा बार गुसीदा मुत्तकी परहेजगार इबादत गुजार कुर्बे इलाही दा मकाम हासिल करने वाला कि अपनी जिंदगी दे अंदर इन 1000 महीना तसलसल दे नाल रोजे रखे। कितने रोजे? 1000 महीना, वो 83 साल 4 महीने कुछ दिहाड़े, 83 साल 4 महीने कुछ दिन इन्हें तसलसल बकैदगी दे नाल रोजा रखिया। 1000 महीना इन्हें हक दी लैन विच खड़िया होके बातल दे नाल जिहाद किया, कुफर दे नाल लड़ाई लड़ी, जंग लड़ी, एडिया नेकियां एडिया इबादतां सदका खैरात किया। इस शमाउन दी खबर मेरे ते तुहाडे करीम मुस्तफा दे सहाबा तक पहुंची। इंज बैठे ने मस्जिद पाक दे अंदर, ए अज दी रात दा शाने नज़ुल सुन, ते उस शमाउन रहमतुल्लाह अलैह दा जिक्र पिया करदे ने भी एडी शान वाला बंदा जिन्हें 1000 महीना रोजे रखे, फिर जिहाद किया, 1000 महीना नफल पढ़े, नमाजा पढ़िया, रब रब की, एडी उम्र किंदी होवेगी, एडी इबादत कौन करेगा, इन्हें रोजे कौन रखेगा। ये गल कर रहे ने कमली वाले इमाम उल्लंबिया तशरीफ ले आए। साहबा इकराम गुल पूछे अर्ज की, या रसूलल्लाह फलान नबी दे उम्मती का जिक्र पिया करने भी एडी शान, ते साड़ियाँ ते उम्रें थोड़ियाँ ने, असी की करांगे। तो मेरे करीम मुस्तफा ने चेहरा बद्दुहा आसमान वल किया, उसकी रब्बुल आलमीन थोड़िया थोड़िया उम्र ने, नमाजा भी 5 ने, 1 महीने के रोजे, कारोबार भी करना। सरकार दो आलम अली सलातुसलाम इस बरगुजीदा वली की इबादत सुन के मेरे रब की बारगाह में इल्तजा की, अल्लाह ताला ने जबरील नू भेजिया। वाक्य बड़ा तवील है, काफर ने उन्हें शहीद किमें किया, उसकी जिहड़ी बीवी सी उन्हें वरगलाया, उन्हें उदा दस्या ये ताकतवर कितना सी, भी अपने पूरे वजूद नू ए संगल दे कड़ियां दे नाल जकड़दा सी जंजीरां दे नाल, ते अपने हाथ की ताकत दे नाल ही उस जंजीर नू तोड़दा सी। ए शमाउन रहमतुल्लाह अलैह काफर दे नेड़े नहीं सी आंदे, 1000 बंदे का कल्या मुकाबला कर जान वाला सी, एडा ताकत वाला, ते बीवी ने उन्हां दे वरगलावे विच आ के उन्हूं सुते नूं ना रस्सियां दे नाल जकड़िया, ते संगलां दे नाल जकड़िया। जदों आप रहमतुल्लाह अलैह शमाउन उठे, ते उन्हां जनाब लंगड़ाई लई, ते वह पैरां हत्थां दीआं जिन्नियां संगलियां जंजीरां सन सारियां टुट गईआं। आपने फरमाया जालिमे एक ही कीता, उन्हें कहा जी मैं तो चेक तुहानू करन लगी सभी मेरे सिर दे ताज की ताकत कितनी है, है फिर भी तो हुंदा ना। आपने फरमाया चलो ठीक है, बिच विचो दाल लभदी सी भी पता लगे वो किहड़ी कमी है जिसकी वजह तू ये जनाबे अल्लाह शहीद हो जाएगा, पकड़ विच आ जाएगा। अगले दिन फिर उन्हें इवें कीता, आपने फिर अंगड़ाई ली, जंजीरां फिर टुट गई, संगल फिर टुट गए। ना कहा जी बड़ी तुहाडी ताकत है, बड़ी शान है। आपने फरमाया गल सुन, मैनू अल्लाह ताला ने ना मैनू एक शान अता की है, ऐ मेरे सिर के वालों में चंद वाल ने, 12 कितने 12 वाल ने, वो लंबे ने, जो मैं सोना तो जमीन पर लगते ने, जो तक उन्होंने वालों किसी का हाथ ना ना लगे उदों तक मैं किसी को शकीस्त मार नहीं खा सकता। बीबी ने अगले दिन फिर बनया, उन्होंने सुनिया गलाया ब्याह पकड़िया होया जे नाले वो वाल पकड़े, उन्होंने गंढा मारिया तो पकड़ लिया, उन्हें आके जना पहला कतल किया। वो अल्लाह का वली सी, उदी शान सी, अल्लाह ने एडा मकाम अता फरमाया सी। जबरील आया अज की महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह पिया फरमांदा परेशान ना होवो,
असा तुहानू 1000 महीने की फजीलत वाली रात लैलतुल कदर अता फरमा छड़ी है। ऐ लैलतुल कदर इंदी 1000 महीने दे रोजे, 1000 महीने का जिहाद, 1000 महीने दिया नमाजा इबादत सारा कुछ एक पासे तेरे महबूब दी एक लैलत उम्मती तेरे महबूबा तेरे गुलाम दी रात दी जिंदगी दी एक लैलतुल कदर दी इबादत एक पासे एदी 1000 महीने दी इबादत उंदा मुकाबला नहीं कर सकदी। ए रात अल्लाह ने सानू लैलतुल कदर वाली अता फरमाई जिसका जागना 1000 महीने नालों अफजल है, 1000 महीने की इबादत का सवाब है। ये कैड़ी रात है जिस रात में कुरान मुकम्मल होया, बोलो कुरान मुकम्मल होया। हर किताब शान वाली है, सहीफे आए, तुरै शरीफ आई, अंजील शरीफ आई, जबूर शरीफ आई, हर किताब आई है, लेकिन कोई भी किताब बोली नहीं। किसी किताब के कोलों भी किसी उम्मती ने किताब नू पढ़न वाले ने सवाल किया तो किताबा खामोश रहियां ने। इको शाना वाला कुरान है, अगर किसी ने सवाल किया तो कुरान ने बोल के दसिया है मैनू भेजन वाला कौन है, लियान वाला कौन है, तो जिस महबूब की जात त्यान वाली है वह महबूब शाना वाला कौन है। मैं क्यों आई हाँ, किस मकसद वास्ते आई हाँ, कुरान बोल के दसता है। ये कुरान की शान है, बोलो कुरान की शान है। भी हर नबी को वेखो ना, हर नबी की शान भी अफसल, शान भी आला, लेकिन जिमें उन्हां नबियां दियां शाना ने जिमें मकाम ने उन्हां नालों ज्यादा अफजल आला अल्लाह ने मेरे महबूब नूं शाना अता फरमाइया ने। उन्हां नूं भी किताबां दित्तियां ने, अल्लाह ने महबूब नूं जिहड़ी किताब दित्ती है वह किताब भी आला अता फरमाई है। जिहड़ा जमाना दित्ता है वह जमाना भी अफजल ते आला अता फरमाया है। अल्लाह ने महबूब जे उम्मत दिती ते फरमाया कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरियत लिन्नास, सोनिया सारियां नूं मखलूक दिती उम्मत दिती है, लेकिन जिहड़ी तैनू दिती है ये सारियां नालों अफजल दे छोड़ी है। सारियां नालों वो भी इंसान, तुसी ते मैं भी इंसान, तुहानू ते मैनू अफजल क्यों आख्या है, भी ताल्लुक कमली वाले दे नाल हो गया है। चलो कोई गल नहीं, पैसे फिर इकट्ठे हो जाएंगे, अंदर आ जाओ। मैं माशाल्लाह अली इमरान आ जा, पूरे महीने तू मुँह नहीं विखाया है, आ जा अंदर, कुछ नहीं हुंदा। अज साहब आयो, पैसे जेडे नसीबा च लिखे ने हो जाएंगे इकट्ठे, हैं आप महफल तो जमा लिए मुहब्बत नाला को सुभान अल्लाह है। ये जो कम पहले होंगे ने, हूँ अज की रात एड्डी कीमती है तो आप कापी पैसल की फिक्र पै हुई है तो कि माड़ी गल है, एडे कीमती लम्हात फिर जिंदगी भी होने ने। पैसे तो सवेरे भी किसी को फाड़ के आप लै लवेंगे, जो रात ही लंघ गई पैसे गिनना कि नहीं गल है। पैसा ना छोड़ो, अंदर आ जाओ, तुझे ना आप जनाब कमली वाले का जिक्र सुनीए, सोने रब के पाक कुरान का जनाब पहला जिक्र करिए, अल्लाह का पाक कुरान पढ़िए मुहब्बत लाला को सुभान अल्लाह। हर किताब आई है, लोगों ने सवाल किया कोई बोलिया नहीं, पर कुरान को पूछया भी तू किहड़े तिहाड़े आया, किहड़े महीने आया। कुरान ने बोल के दसिया शहरु रमदान अल्लज़ी उनज़िला फीहिल कुरान, मैं रमजान विच आया, तू क्यों आया, बोल के दसिया हुदल लिन्नास व बशीनातिम मिनल हुदा वल फुरकान, इंसाना दी हिदायत वास्ते आया, रहनमाई वास्ते आया, रबरी वास्ते आया, हक ते बातिल दे अंदर फर्क करन वास्ते आया। कुरान ते तैनू भेजन वाला कौन है, फरमाया मैनू भेजन वाला वा इन्नहु लतंज़ील रब्बिल आलमीन, भेजन वाला रब है, मैनू लियान वाला जबरील है, ते आया किंदे वाले, फरमाया जिहड़ा रहमत लिल आलमीन है। जिहड़ी तकबीर अगे गया जो अगे खाली जगह पुर करो, दिलों का फर्क मिट जाता, मुहब्बत बढ़ जाती, नाले शौक पैदा, अगे जाओ पुत्र हाले तो बड़ी उम्र पानी आप अल्लाह के फजल, अगे गया जो अगे जगह पुर करो। अच्छा कुरान की बड़ी शान, कुरान बड़ा मकाम अफजल त्याला, हर किताब अफजल है। जबरील भी एक दिन अल्लाह की बारगाह में चर्च की, जबरील ने आवाज़ दी थी खालिक ने, फरमाया जबरील या अल्लाह के हुक्म है, फरमाया ऐ सहीफे लै मेरे नबी इब्राहिम अलैहिस्सलाम नू अता कर। जबरील ने सहीफे फड़े नबी इब्राहिम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम की बारगाह में, या अल्लाह हुन की हुक्म है, फरमाया हुन ऐ जबूर लै मेरे नबी दाऊद अलैहिस्सलाम नू अता करके आ। जबरील ने जबूर लई नबी दाऊद अलैहिस्सलाम नू पेश की, या अल्लाह उनकी हुक्म में, फरमाया ऐ तुरात लै, या अल्लाह किन्नू देनी, फरमाया मेरे नबी मूसा नू अता करके आ।
जबरील ने तुरात पकड़ी मूसा अलैह सलाम नु पेश या अल्लाह उनकी हुक्म है फरमाया उन अंजील शरीफ ले जा या अल्लाह एक ही करना है फरमाया ए देनी है मेरे नबी ईसा अलैह सलाम नु लेकिन अजे जबरील ले आ रहा है एक खास उल खास मकाम है जबरील नबिया के कोल नहीं आ रहा या अल्लाह किते फरमाया मैं तेनों मकाम दसना उस मकाम ते नबिया नु बुला के ते किताबा पकड़ा किताबा बोल यार किताबा जबरील दिती तुरात या अल्लाह की हुकाम है फरमाया जबरील मेरे नबी मूसा अलैहि सलाम नु पैगाम दे दे आवे मक्का में तुरे सीना ते आके अपनी किताब किताबे तुरात ले जाए जबरील पैगाम दिता मूसा ले गया उना जील या अल्लाह की हुकाम है फरमाया मेरे नबी ईसा अलैहि सलाम नु बुला मक्का में जलजबील ते आप पाए आके किताबे अंजील ले जावे यार किताबे अंजील ले जाए ईसा अलैहि सलाम आए किताबे अंजील ले गए वक्त गुजरिया हर नबी ने किताब आके ली हर नबी ने किताब आके ली वारी आई तेरे ते मेरे करी मुस्तफा दी आमीना दे लाल दी या अल्लाह उनकी करना है फरमाया हूँ एक ऐत ले अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन या अल्लाह सदना कितने महबूब नू फरमाया जिमें मूसा नू सद्या ही उमें महबूब नू सदना नहीं जिमें ईसा नू सद्या ही उमें सदना क्योंकि कुरान और सहबे कुरान की फजीलत है उमें महबूब नू बुलाना बोल बोल बुलाना या अल्लाह करना की है फरमाया कुरान पाक दी ऐत ले एक ते जिते साड़ा महबूब होवे ऐत उठे ले जा ऐत कुरान दी बोल बोल ऐत कुरान दी पर जबरील भी बड़ा परेशान या अल्लाह महबूब किते होवे ऐत किते ले जानी है फिर मैं जबरील जे मेरा हबीब किसे गार दे अंदर होवे कुरान दी ऐत गार विच ले जावी जो मक्के विच होवे कुरान मक्के दे बाजार दे अंदर जो मदीने विच होवे कुरान मदीने दे बाजार दे अंदर जिथे जिथे यार होवे कुरान पिछे ले जाना है कुरान पिछे ले जाना है महबूब तुरदा होवे ते कुरान महबूब जे हाथ उठावे ते कुरान महबूब कदम उठावे ते कुरान महबूब कदम चौक के जमीन ते रखे ते तू कुरान जाना है महबूब की हर अदा ते कुरान नाजल होया जबरील जो कुरान पाया तकमील तक पहुँचन लग्या कि तेरे बुलाल में एक गल समझ नहीं आई इंज मैनू किताब तुसा दिती ते हुक्म फरमाया भी सद्दो दाऊद नू आके लै जाए सबूर किताब दिती ते हुक्म फरमाया भी सद्दो मूसा नू आके लै जाए तुरात इंजील दिती हुक्म दिता भी सद्दो ईसा अलैहि सलाम नू आए मकामे जलजबील ते अंजील लै जाए ऐ मैनू हौले हौले आयतां लजांदियां लजांदियां कमो बेश 23 साल लग गए ने बोल कितने अब बाकी इंज किताब पकड़ी है ते जबरील ने कहा या नबी अल्लाह आओ इंज अगे आओ इत्थे जबरील खड़ोता है ए तुहाडी किताब है लै जाओ मूसा किताब है आके लै जा दाऊद किताब है आके लै जा सैफे खलील नू दित्ते लै जा या अल्लाह उन्होंने बुलाया चट लग्या किताबा आके लै गए इत्थे कदी गार विच गया कदी मज़ार विच गया कदी बाजार विच गया कदी सफा मरवा ते गया कदी सही ते गया कदी मीना ते गया कदी मुज़दलिफा ते गया कदी महबूब सजदे विच ते गया कदी चेहरा ऊता कीता ते गया कदी चलिया ते गया कदी हाथ विच कंगरी फाड़ के मारन लग्या ते गया ते कदे तेरे नाल गल कीती सु गया कदम चुके फिर जावा कदम चुक के रख के फिर जावा उस जमाने विच आवे ते फिर जावा कौसर दा हुक्म देवे ते फिर जावा वजह की है फरमाया जबरील एहो ही ते लोगों नू दसना चाहने आ सुभान अल्लाह उच्ची आख सर अर्ज की रब आलमीन दे विच हिकमत की है फरमाया जबरील असा दाऊद नू तुरा दिती जबूर दिती साड़ी मर्जी सी मूसा नू तुरा दिती ओदे विच साड़ी अपनी मर्जी सी ईसा नू अंजील दिती ओदे विच साड़ी अपनी मर्जी सी एते
23 साल दा अरसा तां लग्या वे कुछ मेरी मर्जी है कुछ साडे यार दी मर्जी है उत्थे कुरान उत्थे असा अपनी मर्जी नाल सौदा दिता है इत्थे महबूब दी मर्जी नाल है ओ सुत्ता होवे तां असा इंतजार करना जे उठे ते आयत तोरिए है ओ बैठा होवे ते इंतजार करना जे खड़ा होवे ते पैगाम भेजिए उन्हां नूं बुलाया इंदे पिछे भेजिया कुरान समझ आ रही है ना कुरान दी एडी केड़ा कुरान है इहदी फजीलत की है कदी तुसीं आए हाफिज़े कुरान दी शान तुसीं सुननी अज ये बड़ा मकाम है ये बड़ी खुश नसीबी है जिस कार दे विच आप दे कुरान मैं हदीसे मुबारक उन्हें पढ़ रहा सा ते विच लिखिया सी भी 10 खानदान दे फर्द ऐसे होंगे जिन्हां ते जहन्नम वाजिब हो चुकी होगी तो अल्लाह ताला आप दे कुरान नूं फरमाएगा इन्हां नूं लै जा जन्नत च इन्हां नूं लै जा एक रवायत विच आएगा भी 7 पुश्तां तक आप दे कुरान सिफात करेगा सिफारिश करेगा अपने खानदान पर ये कुरान की है किन्नी अजमत वाली शान है एक कैसी किताब है इन्दे बिच अल्लाह ने सारा कुछ रख छड़िया है पूरी कायनात जर्रात जमीन आसमां अर्श आला सिदरा सब कुछ कुरान विच है सारा कुछ कुरान विच है ते सारा कुरान मुसलमान दे सीने विच है मुसलमान दे एक किला कुरान है وَمَا مِنْ غَائِبَةٍ فِي السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ إِلَّا فِي كِتَابٍ مُبِينٍ اللہ فرماندا ہے جو کچھ غائب ہے آسمانوں وچ جو کچھ ہے زمین وچ وہ سارا اسے کتاب وچ سبحان اللہ اے تنج سنیو تے ترجمہ سادہ سنیو وہ سارا اسے کونی ہن روزہ کونی رکھیا ہن بولی رکھو سارا اسے अल्लाह फरमाते हैं वाला रात भी वाला या मिसल इल्ला फी किताब मुबीन छोटी है अल्लाह फरमाता है भी हर चीज सुकी तू सुकी गिली तू गिली यानी कि खुशक तर हर चीज नु तुसी लभोगे ते कुरान च किथे ओ कुरान है सुक्की लब्बे फिर भी इंदे विच गिली लब्बे खुश्क लब्बे तां तर लब्बे वला असगर मिल जालिक वला अकबर इल्ला फी किताब मुबीन ऐ छोटी तू छोटी भी लब्बे ते इंदे विच ते वड्डी तू वड्डी भी लब्बे ਉਹਨੂੰ ਛੋਟੀ ਜਿੰਨੂੰ ਕੋ ਹੋਵੇਗੀ ਜਿਹਨੂੰ ਰੱਬ ਛੋਟੀ ਪਿਆ ਆਖਦਾ ਹੈ ਤੋ ਵੱਡੀ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਕਿੱਡੀ ਹੋਵੇਗੀ ਜਿਹਨੂੰ ਰੱਬ ਵੱਡਿਆਂ ਪਿਆ ਆਖਦਾ ਹੈ ਸਮਝ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਯਾਨੀ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਵੀ ਲੱਭੇਗਾ ਇਸੇ ਕੁਰਾਨ ਵਿੱਚ ਤਿਬਿਆ ਨੱਲੇ ਕੁੱਲੇ ਸ਼ੈ ਉਹ ਅਸਾ ਤਕੀਕ ਹਰ ਸ਼ੈ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਹੀ ਕੁਰਾਨ ਵਿੱਚ ਰੱਖ ਛੜਿਆ ਹੈ ਆ ਕਦੀ ਤੁਸੀਂ ਸਾਂਝ ਸਮਝੋ ਨਾ ਇਹ ਤੇ ਕੁਰਾਨੇ ਪਾ ਕੇ सुलेमान अलैहि सलाम का तख्त लग्या सी मलका बलकीस जदों आन लगी तो फरमाया मेरे सामने बैठने वाले ताड़े च है कोई ताकत आला उन्हें ताले ला छड़े ने अपने माल वो तख्त लैके आना है तो फटा भी नहीं अपनी मसीत का 40 गज उनकी चौड़ाई 80 गज उनकी लंबाई वो किड्डा होगा ऐ 2500 मन वजन है उनका कितना एडे वजन वाला फरमाया को है तुहाडे विच काल या यल माल यकुम या तीन बिहार शहा इतू जावे उनके माल नू ताले लगे ने वो अपनी फौज लैके तुर पई है कब लाई या तू नी मुस्लिमीन उनके इत्थे आन तू पहला वो तख्त लैके मेरी बारगाह विच आए कबल इस दे क्यों आवे तो मैनू वेख के कलमा पढ़ के तो मैनू नबी मान लवे नबी नू पता ऐसी भी आ रही है तो वेख के फिर उन्हें कुछ छड़ना है सानू ये तो सुलेमान की ताकत है थी जरा सुलेमान का भी आका है ओदे इलम का की मकाम होएगा असुन कुरान जो ऐलान किया ना तो एक जिन खड़ा होया काल इफरी तुम मिनल जिन्ने इमें कुरान ता पे पढ़ना पे नज़ूल वाली रात है शेर शोर भी जिथे मौज आया को मौका पढ़ांगे लेकिन कुरान ते सुभान अल्लाह तक ही रखो जो ऐलान फरमाया काल इफरी तुम मिनल जिन्ने एक जिन खड़ा होया अर्ज की या नबी सुलेमान अलैहि सलाम मैनू इजाजत दे दे ओ तख्त मैं लैके आवा ना दाई फरीत अनाती का बेगी मेरे वाल वेखो कोई गल नहीं तो जो करो कोई गल नहीं
क्या देर कितनी लगाएगा उन्हें क्या अंता कूमा मिम्मा कामिक तुसी खड़े हो तो हाडे बैठे तू पहला मैं ओ तक लै के आवा फरमाया बह जा कोई एदू भी छेती लियावे ओ जिन्होंने कहा जी मैं इन्ना को वक्त लवांगा तुसी बैठियो उठो या खड़े हो तो बैठो इन्नी देर में तुसी ऐ हिलो जुलोगे तो तख्त आया फरमाया नहीं और को उठे जड़ा इन्दे तू भी पहले लियावे हुण कुरान दसदा है वकाल अल्लज़ी इंदहू इल्मुम मिनल किताब ए गल मैं तुहानू दसनी है इल्मुम मिनल किताब वाली ये भी किताब है वो भी किताब है एक माड़े जे जिसम वाला कमजोर जी जान है लागर ते रिश्ते विच सुलेमान अलैहि सलाम दी मासी दा पुत्र मसला है तहकीक है तहकीक दी गल आवे सुभान अल्लाह उच्ची आख्या करो यानी कि इस गल दा नवे मसले दा पता पे चलदा हो भी रिश्ता की सी ते गुलामी दे लिहाज नाल नौकर है सुलेमान अलैहि सलाम दा वली है ते सुलेमान अलैहि सलाम दे घोड़ियां दी लिद भी इकट्ठी करदा है ते पट्ठे भी पांदा है नौकरी वाला ये मकाम है रिश्ते वाल जाइए मासी दा पुत्र वकाल अल्लज़ी इंदहू इल्मुम मिनल किताब ए खड़ा होया अर्ज कीती या नबी अल्लाह जी इजाजत होवे ते मैं ना लियावां भज के सुलेमान अलैहि सलाम ने कहा ना आती काबे की देर कितनी लगाएगा वक्त कितना उन्हें क्या कबल आई यार तदई लई का तरफक मैं इतनी वक्त इतना देर मैं इतनी कड़ी दे अंदर लियावांगा अख खोल के बंद करो तुस अख चपको तरत आ जाएगा इन्नी कु देर अच्छा सुलेमान अलैहि सलाम ने फरमाया ठीक है अलग गल पिआउंदी है उठिया भी नहीं उठिया भी गया भी वो जल भी नहीं होया पीर ते मुरीद नबी ते गुलाम दी गुफ्तगू जारी है कबल आई यार तद्दा इलेह का तार फुक फलम्मा राहु मुस्तकिरन निगाह सुलेमान अलैहि सलाम जे उठी वेख्या ओ गुलाम भी बैठा है ते तख्त भी आया पिया है तख्त भी ये कोई रवायत नहीं हदीसे मुबारक भी नहीं भी किसे पास ज़ईफ हो जाए कुरान दी आयत है ये कुरान दी ते हर बंदे ने इनू मन्या लेकिन जी मैं गल दसना चाहना सुलेमान अलैहि सलाम ने वेख्या गुलाम भी मौजूद तक दी मौजूद बेसाखता निकलिया काला हाजा मिल फदल रब्बी मेरे ते अल्लाह दा कितना फजल है जिस रब ने सुलेमान अलैहि सलाम नो नौकर दी ताकत वाले अता किते ने पर इत्ते सुलेमान ने क्या मेरे ते रब दा फजल है मेरे महबूब दी शान अल्लाह फरमावा काला फदलुल्लाह अलैका अजीमा इतने तो सुलेमान आप आखे ना भी मेरे ते रब दा फजल नहीं भी नौकर एडी ताकत आले ए ते आप प्यांदा है ते अल्लाह फरमांदा सुनया तेरी ते शान है ना मैं फजलां दा मालिक हो के आना भी तेरे ते मेरा फजल अजीम है ए कुछ फजल वाले ते नौकर दी एडी ताकत है ते जिदे ते रब ते फजल अजीम होए मन उस साहिबे कुरान दी क्या अजमत होएगी पर जड़ी मैं गल तुहानू असल समझाना चाहना तुसी ग्रेजुएट बना दे मुंडिया नू तुसी डिग्रियां पास करा दे मुंडिया नू जिन्हें टाई ला के घुटनी पाई हुई है जिन्हों खलोते बैठे की तमीज नहीं भी पेशाब किवें करना है औखे वेले कुबा होया खलोता हुंदा है जो बाबा मर जाए तो मौलवी पिछे लगता ख्याल करता बार बार मौलवी साहब जायो ना अबे रिफौत होए ने उन्होंने नुआवना भी है उन्होंने नमाज जनादा भी पढ़नी है इनकी लख लख फीस जो भरी है ये मौलवी लभदा फिरदा है तो जिन्हें टुटिया सफा ते बैठ के कुरान की तिलावत की होगी जो उनका अब्बा फौत होएगा तो उन्हें कहना मौलवी साहब परेशान ना होया जे नुआना भी आंदा है ते दुआ चुक के ये दुआ करना भी आंदा है ते गुसल देना भी आंदा है तुहानू तकलीफ नहीं देवांगा मैं सारा मामला आप ही अब्बा हुजूर दा संभाल लवांगा तो दस जिंदी लख फीस भरी है ये शान वाला जे जिन्हें टूटिया सफा ते बैठ के अल्लाह का कुरान पढ़िया या मुहम्मद का फरमान पढ़िया है पर वकाल अल्लज़ी इल्दहु इल्मुम मिनल किताब ए जुमला सुन इल्मुम मिनल ए नून जबर लाम नल प्या दस दिए ए सारी किताबे जबूर नहीं सारी किताब बोलो सारी किताब जबूर नहीं मिनल किताब किताबे जबूर दा इन्ना को हिस्सा
जिन्हें तख्त लिया कि इलम है किताबे जबूर का, इन्ना को थोड़ा जहा हिस्सा इलम रखन वाला किताबे जबूर सारी, तुरैत सारी, अंजील सारी, सहीफे सारे इकट्ठे करो तो जी किताबे कुरान की सुरत फातिहा तू पहले बिस्मिल्लाह ते बिस्मिल्लाह दी बेद थले जेड़ा नुक्ता है वो तिने किताबा शान वेच उस नुक्ते दी बराबरी नहीं जे कर सकदियां। ते जिन्हें जबूर का कुछ हिस्सा इलम सीने में रखे वो एडी ताकत का मालिक भी उठा भी नहीं तख्त लिया है, तो जिन्हें सारे तो आला कुरान सीने में रखे हो ताकत का की आलम होगा। जे मनल तो बंदा आए तो गल तो फिर है ना, पर उन्होंने जिन्होंने कुरान पढ़िया तो फिर अल्लाह ने उन्होंने निशाना किया ता कितिया ने। मैं बात ही अर्ज कर रहा भी कुरान पढ़न वाले का बड़ा मकाम है, तो जिन्होंने कुरान पढ़िया उन्होंने औलादा भी कुरान पढ़न वाली। कभी तुसी आप पाक पतन का रुख ना करिए बाबे फरीद वाल, उम्र है फरीद पाक की 4 साल, कितनी 4 साल उम्र। अम्मा मोहतरमा ने पकड़िया हजरत ख्वाजा कुतुब अल अखताब मुख्तार काकी, कुतुबुद्दीन मुख्तार काकी रहमतुल्लाह अलैह दी बारगाह विच फरमाया, बाबा हुजूर ए मेरा पुत्र है ते दिल की तमन्ना है भी ये कारिए कुरान बन जाए, ये कारिए अपना तो निज़ाम बदलिया पे है ना भी चार चार जी एक मुंडे के पिछे लगे ने, तराए शेर बाल का वजन है तो 7 किलो बस्ते का वजन है, तो 7 जी उत्ते सूली टंगे हुए ने, किसी ने शर्ट फड़ी है, किसी ने पलट फड़ी है, तो कोई पटा लाभदा वादा तो कोई टिफन रोटी बंद करता पे भी स्कूलों लेट ना हो जाए। तो कभी किसी नहीं पूछा भी बाल न उठा के पूछ भी मसीते भी गया है कि नहीं। जे फरीद की अम्मा ने देखा ना भी मेरे पुत्र फरीद ने उन लब खोले ने, इन्हें यह नहीं आखा भी किसी डिग्री शिरी लाई उन्हें क्या भी चल फिर मुहम्मद का फरमान सुन के आ अल्लाह का कुरान पढ़ के आ। सुभान अल्लाह उची किन्नी उम्र कितनी 4 साल। मां ने बाजू तू बकरिया कुतुबुद्दीन दी बारगाह दे अंदर आके क्या बाबा दिल दी तमन्ना ते आरज़ू है, पुत्र बोलन लगे आवे दिल करदा आवे जुबान फरीद दी होवे कुरान अल्लाह दा होवे, जुबान फरीद दी होवे विच कुरान। कुतुबुद्दीन मुख्तार काकी रहमतुल्लाह अलैह ने फट्टी डाई उन्होंने कैदा पकड़ा उन्हें पुत्र बैठ ते तेनू पुराने आ उन उस्तादरा ने आउज़ बिल्लाही मिनश शैतानिर रजीम जो पढ़ी ना सपारा कैदा खोल के सामने रखिया तो फरीद की छोटी जी उम्र है तोतड़ी जी जुबान है कुतुबुद्दीन मुख्तार काकी कुतुब अल अखताब उन्हें आउज़ बिल्ला जो पढ़ाई ना तो फरीद ने अगू पढ़िया बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम की पढ़िया फरीदुद्दीन ने जो बिस्मिल्लाह पढ़ी कुतुबुद्दीन ने क्या बेटा पढ़ अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन फरीद ने पढ़िया सयकूल सुफगा उमिन अल्लास मा वल्लाहुम अंकिबलातिहिम जो फरीद ने दूसरा बड़ा पढ़िया कुतुबुद्दीन ईरान फरमाया पुत्र पढ़ दिल कर रुसुल फद्दलना बादागुम उस्ताद अगला सपर जो तो तीसरा पढ़िया अगू फरीद की 4 साल की उम्र उस्ताद खेड़े पै गया उस्ताद बोल बोल यार उस्ताद उस्ताद बड़ा में दिल का रुसुल शागिर्द बड़े लंता नालुल बिर्रा हत्ता दुल फेकू मिम्मा तुहिब्बू उस्ताद बनावे वलमोसाला शागिर्द छिमा शुरू कर देवे उस्ताद सतवां शागिर्द अठवां पढ़ देवे उस्ताद नौवां शागिर्द दसवां पढ़ देवे उस्ताद यारवां शागिर्द बारवां शुरू कर देवे उस्ताद पढ़िया वमा उबरियो नफसी इन नफसला मारा तुम बिस्सू इला मारही मा रब्बी इन्ना रब्बी गफूर रहीम अल्लाह
तो शगिर्द पढ़े रूबमा यवदुल्ला जी उस्ताद पंचादमा पढ़ावे शगिर पड़े सुबहान लजी असरा बे अब्दी लैला मिनल मस्जिद हरामे इलल मस्जिद लग सल्लजी बारकना हौलगु लनुरियगु मिनायातना इन्नगु हुव समीउल बसी उल जो दो शगिर दरा पंदवां पढ़ा उस्ताद री परेशान हो गया उन्होंने कुरान पाक हिंद किया उन्होंने फरीद की पहचानी जम सुभान अल्लाह ते बोल फरीद दी ना पुत्र तेरी अम्मा ते आदि सी अजे अम्मा आखना शुरू किया सू दिल में तड़प पैदा हुई है भी इसे जुबान नाल अल्लाह का कुरान पढ़ेगा ते पर आज तुसा 15 सपारे पढ़ छड़े कितने ये बात मैं कर रहा घर दी मां पहली दरसगाह है औलाद दी पहली अम्मा बैठी हुए सरदार पलास दे ते फिर राती दुआ पे मंगे या अल्लाह इनू आप गाजी इलम दीन बनाई हैं वो नहीं बनन लग गया उन्हें बड़े की मारनी हो दूसरे बन के तो अम्मा री टीवी ते बैठे ने पुत्र की ने सार सजदे विच रखे ये पता है क्यों कुरान पढ़े है फरीद दी अम्मा ने जदों भी दुध पिलाया कुरान दी तिलावत करके गोदी बिछा के पानी पिलाया ते मुसल्ला बिछा के सर सीधे विच चुक के फरमा पुत्रा 15 सिपारे हाथ जोड़े रखी बाबा ए 15 सिपारिया दी मेरी अम्मा फिजावे ए 15 मैं मां दी गोद विच याद कर लैने ओ कुरान दियां लोरियां दे दे के मैनू दुध पिलान वाली 15 मैं गोद विच कीते ने 16 तुसी पढ़ा दियो 15 मां दी जे मां फिर कुरान पढ़न वाली होवे ते पुत्र भी जोहद लंबे या हैं मां गौसल आजम दी होवे ते पुत्र गौसल साका लैन मां सईदा तुनिसा होवे ते पुत्र फिर हसनैने करे मैं मां सईदा फातिमा होवे ते पुत्र एको जा हुसैन होंदा है सर तन तू जुदा होवे तिलावत फिर भी बंद नहीं होंदी हैं तिलावत फिर भी बंद की मकाम है इन्हों का कुरान पर तो फिर जिन्होंने कुरान पढ़िया उन्हें तो अमल किया अल्लाह ने शाना भी बड़िया अता की एक वो फरीदा ही जिक्र चल रहा ना फरीदा भी केड़ी शान है इस फरीद की ए फरीदी टिब्बे लाहौर च गजनी स्ट्रेट बजद उत्थे वो आपकी चिल्ला गाह भी है तो मस्जिद फरीद भी है तुहाडा इतफाक हो भी तुसीं वेखो भी फरीद के नाँ की मसीत बनी उ उत्थे आपने चिल्ला कटिया इबादत की है तो इस अंदाज नाल भी इंज असर की नमाज पढ़न जाना दाता हजूर दरबार वल तो सीने ते चल के जाना किंदे ते मुरीदा ने अकीदत मदद की हजूर है रोड़े बजते ने फरमाया ताकत होंगी ना अखा ते चलन दी ते फरीद अखा ते ना वजन पा के जाता है मंदल वो फरीदी टिब्बा तो लाहौर तो हूँ लाहौर बनया ना उदो जंगल बिया बाण है लोग बकरियां पेड़ा चरण वाले कजाली है नौजवान राहतुल्लाह आशिकीन किताब है जी बाबा फरीद ने आप लिखी है उदे च लिखते ने फरीद पाक भी एक नौजवान है जट जिहा बंदा है अल्लाह ने मुकद्दर चंगा किया शादी हुई निकाह होया बीवी हाफिजा सादे दौर च बीवी ये अज के दौर की बात नहीं बड़े मुदारस ने अगे तो मौलवी लभना बड़ा औखा होंदा सी 200 किलोमीटर पेंडा करना पै जाता सी बंदा मसीत वास्ते भी मौलवी लभ के लिए भी कितों आलम लभेगा कच्ची पक्की रोटी वाला निजाम चलता सी जो मुलाकात हुई मियाँ बीवी दी उन्हें कला के बंदे गल सुन तू पेंडा चराना है तो किन्नी चंगी गल हो भी मैं भी कुरान पढ़ा तो तू भी अल्लाह का कुरान पढ़े एक सौदाकार अज कड़ा जिंदगी जिनी को हैगी मैं कड़ा कितने जान लगी कोशिश कर किसी कारी मौलवी को जा कुरान सीख के आ तू भी हाफज होवें बाकी मुलाकात बाद होगी पहले हाफज कुरान बन के आ जड़ा बंदा बेड़ा चार रहा है ये कम उदे तू पुछ भी किड़ा औखा है वो तू बीवी कार हो तू आखे भी पहले हाफज ए दिन चलिया जाली नौजवान चलदा चलदा किसे मस्जिद इमाम कोल
ਕਹਿਣ ਲੱਗਿਆ ਹਜ਼ਰਤ ਸਾਹਿਬ ਕਾਰੀ ਬਣਨਾ ਵੇ ਹਾਫਜ਼ ਕੁਰਾਨ ਮੌਲਾਨਾ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਕਿਹਾ 4 ਸਾਲ ਲੱਗ ਜਾਣਗੇ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਹਜ਼ਰਤ ਜੀ ਇੰਜ ਨਹੀਂ ਛੇਤੀ ਹੋਵੇ ਕੰਮ ਛੇਤੀ ਉਹਨਾਂ ਕਾ ਫਿਰ ਕੋ ਬਹੁਤੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਾਂਗੇ 2.5 ਸਾਲ ਨਾ ਜੀ ਕਿਬਲਾ ਇਹ ਤੂੰ ਛੇਤੀ ਉਹਨਾਂ ਜੀ ਇਹ ਤੂੰ ਛੇਤੀ ਕਿਸੇ ਮੌਲਵੀ ਦੇ ਵਾਸਤਾ ਰੋਗ ਨਹੀਂ ਮੁੜ ਮੌਲਵੀ ਵਾਰਾ ਆਪ ਤੇ ਅਜਾ 3 ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਤੈਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਕਰਾ ਦੇ ਮੇਰੇ ਵਰਗੇ ਕਈ ਮੌਲਵੀ ਨਾਜ਼ਰਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਰਾ ਸਕਦੇ ਤੇ ਫਿਰ ਤੂੰ ਆਪਦੇ ਕੁਰਾਨ ਬਣਨਾ ਹੈ ਨਾ ਫਿਰ ਤੈਨੂੰ ਮਜਬੂਰੀ ਕਿਉਂ ਨੇ ਗੱਲ ਸੁਣੇ ਫਿਰ ਗੱਲ ਸੁਣ ਵੀ ਏਡੀ ਐਮਰਜੈਂਸੀ ਸੀ ਨਾ ਫਿਰ ਕਿਸੇ ਕਾਰੀ ਕੋਲ ਰਹਿਣ ਦੇ ਫਿਰ ਨਾ ਉਹ ਮਸੀਤ ਹੀ ਫਰੀਦ ਦੀ ਉਹਨੇ ਉੱਚੀ ਤਾਕ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਫਿਰ ਨਾ ਸਸਤਾ ਤੇ ਜਲਦੀ ਵਾਲਾ ਜੇ ਸੌਦਾ ਲੱਭਣਾ ਜੀ ਜਾ ਫਿਰ ਫਰੀਦੀ ਟਿੱਬੇ ਤੇ ਚਲਾ ਜਾ ਉੱਥੇ ਗੱਲਾਂ ਉਹਦੀਆਂ ਜ਼ਰਬਾਂ ਲਗਾਉਣ ਵਾਲਾ ਆਪਣੇ ਰੱਬ ਨੂੰ ਮਨਾਉਣ ਵਾਲਾ ਉਹ ਦਿਲੋਂ ਵਿੱਚ ਤਾਰ ਲਗਾਉਣ ਵਾਲਾ ਫਰੀਦ ਨਾਂ ਦਾ ਬਾਬਾ ਜੀ ਨੌਜਵਾਨ ਚੱਲਦਾ ਚੱਲਦਾ ਆ ਬਾਬੇ ਫਰੀਦ ਦੀ ਮਸੀਤ ਬੈਠਾ ਨਮਾਜ਼ ਹੋਈ ਮਗਰਬ ਦੀ ਪੜ੍ਹੀ ਬਾਬੇ ਫਰੀਦ ਨੇ ਵੇਖਿਆ ਚਲੋ ਵਿਹਲੀ ਆਇਆ ਕੋ ਨਵਾਂ ਈਸ਼ਾ ਦੀ ਪੜ੍ਹੀ ਲੋਕ ਚਲੇ ਗਏ ਫਰਮਾਇਆ ਕੋਲ ਆਇਆ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿਵੇਂ ਆਇਆ ਹੁਣ ਬੋਲਦਾ ਨਹੀਂ ਵਿਚਾਰਾ ਅਰਜ਼ ਕਰਦਾ ਬਾਬਾ ਜੀ ਮੈਂ ਕੁਰਾਨ ਹਿਫਜ਼ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਆਇਆ ਅਤੇ ਫਰਮਾਇਆ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰਾਵਾਂਗੇ ਅਤੇ ਹਜ਼ੂਰ ਫਿਰ ਵਕਤ ਕਿੰਨਾ ਲੱਗੇਗਾ ਆਪਣੇ ਫਰਮਾਇਆ ਕੋ ਤੂੰ 2.5 ਸਾਲ ਲੱਗ ਜਾਣਗੇ ਉਹਨਾਂ ਜੀ ਜੀ 2-2.5 ਸਾਲਾਂ ਵਾਲਾ ਤਾਂ ਪਿੱਛੇ ਵੀ ਕੰਮ ਛੱਡ ਕੇ ਆਇਆ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਫਿਰ ਤੇਰੀ ਮਜਬੂਰੀ ਕੀ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਬਾਬਾ ਜੀ ਅੱਲਾ ਦੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਬੀਵੀਆਂ ਫਿਜ਼ਾ ਮੁਆਇਦਾ ਕਰਕੇ ਆਇਆ ਵਾਂ ਉਦੋਂ ਤੱਕ ਸਿਲਸਿਲਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਜਾਰੀ ਲਈ ਜਦੋਂ ਤੱਕ ਤੂੰ ਵੀ ਆਪਦੇ ਕੁਰਾਨ ਨਾ ਹੋਵੇ ਵਕਤ ਭਾਵੇਂ ਫਰੀਦ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸਾਲ ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਜੀ ਵੀ ਬੜਾ ਆਪਣੇ ਫਰਮਾ 6 ਮਹੀਨੇ ਅੱਖਾਂ ਵਿੱਚ ਆਂਸੂ ਆ ਗਏ ਅਰਜ਼ ਕੀਤੀ ਬਾਬਾ 6 ਮਹੀਨੇ ਵੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਫਰਮਾ ਠੀਕ ਕੇ ਫਿਰ ਬਹਿ ਜਾ ਉਹ ਨੁੱਕਰ ਬਹਿ ਜਾ ਰਾਤੀ ਅੱਲਾਹੂ ਦੀਆਂ ਜ਼ਰਬਾਂ ਲਾ ਤੇ ਫਰੀਦਾ ਜਿਵੇਂ ਮਨਦਾ ਹੀ ਯਾਰ ਮਨਾ ਉੱਥੇ ਬਹਿ ਜਾ ਵੱਡਲ ਫਜਰ ਵੇਲੇ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਨਮਾਜ਼ ਪੜਾਵਣ ਲੱਗਾ ਮੇਰੇ ਪਿੱਛੇ ਸੱਜੇ ਪਾਸੇ ਖਲੋਵੀ ਕਿੱਥੇ ਉੱਚੀ ਬੋਲ ਸਾਰੀ ਰਾਤ ਸੋਚ ਦੇ ਵਿਚਾਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਬੜੇ ਬੜੇ ਆਲਿਮਾਂ ਕਾਰੀਆਂ ਨੇ 6 ਸਾਲ 4 ਸਾਲ ਦਾ ਵਕਤ ਦਿੱਤਾ ਇਹ ਦਰਵੇਸ਼ ਬਾਬਾ ਅਗੁਦੜੀ ਵਿਛਾਣ ਵਾਲਾ ਫਤਿਹ ਲਿਬਾਸ ਵਾਲਾ ਬਿਕਰੇ ਬਾਲਾਂ ਵਾਲਾ ਮੰਦੜਾ ਆਲ ਹੈ ਬੁੱਲੇ ਜਾ ਕਹਿੰਦਾ ਮਤ ਫੁੱਲ ਗੁਦੜੀ ਫਕੀਰ ਦੀ ਇਹ ਗੁਦੜੀ ਨਾ ਬਿਖਰੇ ਬਾਲ ਫਟਿਆ ਲਿਬਾਸ ਇਹਨਾਂ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਦੀਆਂ ਵੀ ਲੈਣਾ ਵੱਖਰੀਆਂ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਦੀਆਂ ਵੀ ਲੈਣਾ ਵੱਖਰੀਆਂ ਨੇ ਸੋਚਦਾ ਵੀ ਹੁਣ ਬਾਬਾ ਕੀ ਕਰੇਗਾ ਕਹਿੰਦਾ ਵੀ ਬਹਿ ਜਾ ਸਵੇਰੇ ਨਮਾਜ਼ ਪਿੱਛੇ ਪੜ੍ਹੀ ਉਹ ਗੱਲਬਾਤ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਸੂੰ ਚਲੋ ਬਹਿ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਫਜਰ ਦੀ ਮੌਜ਼ਲ ਨੇ ਅਜ਼ਾਨ ਪੜ੍ਹੀ ਫਰੀਦੋ ਦੀਨ ਜ਼ਹਦ ਲੰਬੇ ਯਾ ਪਾਕ ਪਤਨ ਦਾ ਬੇਤਾਜ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਬੇਤਾਜ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹੀ ਉਹ ਜੱਟ ਬੰਦਾ ਸੀ ਪਿੱਛੇ ਆ ਕੇ ਜਿੱਥੇ ਬਾਬਿਆਂ ਨੇ ਸਮਝਾਇਆ ਸੀ ਖਲੋਤਾ ਲੈਣਾ ਬੱਜ ਗਈਆਂ ਹੁਣ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਆਖ ਜ਼ਰਾ ਫਰੀਦ ਨੇ ਨਮਾਜ਼ ਵਿੱਚ ਅੱਲਾ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਬਿਆਨ ਨਿਸਬਤ ਮੁਸਤਫਾ ਵਾਲੀ ਆਇਤ ਅਰਹਮਾ ਨੂੰ ਅਲਮ ਅਲ ਕੁਰਾਨ ਖਲਕ ਅਲ ਇਨਸਾਨਾ ਅਲਮਉਲ ਬਿਆਨ ਉਹ ਪੜੀ ਰਹਿਮਾਨ ਸ਼ਰੀਫ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਨੇ ਫਰੀਦ ਨੇ ਪਹਿਲੀ ਰਕਾਤ ਪੜ੍ਹੀ ਇਹ ਅਜੇ ਅਜਾਲੀ ਫਰੀਦ ਸਰ ਰਕੂ ਵਿੱਚ ਕੀਤਾ ਇਹ ਅਜੇ ਅਜਾਲੀ ਹੈ ਸਰ ਸਜਦੇ ਵਿੱਚ ਲਗਾਇਆ ਗਿਆ ਇਹ ਭੇਡਾਂ ਚਰਨ ਵਾਲਾ ਹੈ ਦੂਜਾ ਸਜਦਾ ਕੀਤਾ ਭੇਡਾਂ ਚਰਨ ਵਾਲਾ ਹੈ ਖੜ੍ਹੇ ਹੋਏ ਫਰੀਦ ਨੇ ਦੂਸਰੀ ਰਕਤ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਅਜੇ ਅਜਾਲੀ ਹੈ ਸੋਚੀ ਪੈ ਗਿਆ ਵੀ ਕੰਮ ਅੱਧੇ ਨਾਲੋਂ ਬਹੁਤਾ ਨਿਬੜ ਗਿਆ ਜੀ ਉਵੇਂ ਤਾਂ ਉਵੇਂ ਹੀ ਹੈ ਕੰਮ ਅਜੇ ਬੋਲਦੇ ਸਹੀ ਯਾਰ ਕੰਮ ਅਜੇ ਪਰ ਫਰੀਦ ਨੇ ਦੂਸਰੀ ਰਕਤ ਬੜੀ ਸਾਰੀ ਸਜਦੇ ਵਿੱਚ ਅਜੇ ਅਜਾਲੀ ਹੈ
फिर बैठे दशरथा याद अजे जारी है। जो फरीद ने नमाज मुकम्मल की सज्जे पासे सलाम फेरिया जितने खलोते ने सारे अपने कुरान बन गए। खब्बे पासे सलाम फेरिया खलोन वाले सारे कारे कुरान सलाम फेरिया ते हाफिज़े कुरान सलाम फेरिया ते कारिए ये क्यों प्या बनते ने इन्हें कुरान पढ़ के अमल किया है। फरीद ने कुरान पढ़ के देखो ना फरीद को एक बुढ़ा बाबा आ गया ये भी राहत उल्ला शकीन ये चार बेटियां जवान जवान हो गई तो सही फल उम्र है कम कुम नहीं है तो घर में भी कुछ नहीं तो चलता चलता बाबे फरीद को आया अज कि बाबा उस बच्चिया जवान हो गई ने घर तो खाने भी नहीं। फरमाया गल सुन चलो ईशा दी वेले जो बंदे मुंदे चले जाना मुड़ा ही अकले जो रह गए फिर बाबा नेड़े आने बाबा जी दसो हूँ की करा कोई इमदाद करो। फरमाया बारू कोई इट चुक लिया बारों कोई इट हूँ तो सच्चे दिटा ने डिजाइन आ लिया वो गुम्मे दिटा समझो ठेले वो पानी ला के जिमीदार जो बत्तर आँ तू कापा फेरना जरा बाबे शरीफ को हुंदा वो कप वो बकरियां दी लांघी आला ये बंदा कुछ नसीब है दूजी दफा ना ही दापे आ जाता उन चंगी इट कढ़ी चुक के ते लोकां तू चोरी फरीद कोल उन्हें कंधे हुजरे विच रख दोवें पीर मुरीद उठे फरीदो दी नंदे उहदे पड़िया बिस्मिल्लाह रहमान फरीद नूं शुरू करे अलहमदुलिल्लाह रब्बिल आलमीन जी मौलवी साहब दम कर रहमान रहीम मालिक यौमिद्दीन बाबा बैठा फरीद नूं पढ़ी ना सूरह फातिहा शरीफ वो सोना बन गया हौली हौली बोलो पर रब मिलदा रब वालियां कोलो ते अकलां विच ना आवे ओए अकलां गुम तमामी एते ते अकल ना रब नूं पा। फरीद ने फूक मारिया इट सोना उन्हें गल पेट इनू जाके वेच बच्चियां दा निकाह भी दे फर्ज भी अदा कर आप इसकी जिंदगी भी चंगी गुजार आप दी जिंदगी भी। बाबे ने इट वेची बच्चियां दा निकाह कीता वे जिंदगी गुजारी पैसा दौलत वादे एक दिन नमाज पढ़ी दिल विच ख्याल आया बाबे भी अलहमदुलिल्लाह पढ़ी सी तू भी उवें पढ़ना है कुरान हो चल खबला अज तू भी बस मार किसी को रेड़ा मंगया राती जना पहला चोरी किसी का इटा का रेड़ा भरया छप्पर विच रखिया दरवाजा उदरा बंद करके वुजू करके ते तसली नाल बैठ के ते जूं लगे अलहमदुलिल्लाह रब्बिल आलमीन पढ़ पढ़ के फूका मार मार के जदों वेखे वह मिट्टी दी मिट्टी जदों वेखे हैरान हो गया। मैं चंगी तरह सुनया है जिहड़ा मैं पिया पढ़ना एक ही तो फरीद पढ़ता सी एक ही कुरान है बोल यार एक ही कुरान है अद्दे ने चलिया इटा इटा दिया इटा रलिया मिट्टी दी मिट्टी रह गई हुण शर्मिंदा आला दे अंदर चलिया फरीद दे कोल फरीद दी नज़र पई दूरों वे के क्या बाबा आ गया रात खप के आ गया बस मार मूर के हौले जे कोल आ के जिमें तुसा पढ़िया उवें ही तो मैं पढ़िया जिमें तुसा कुरान पढ़िया उन जी अर्ज की बाबा अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन ओको कुरान तुसी पढ़िया वे ओको मैं पढ़िया पर ओ सोना बन दी ए मिट्टी दी मिट्टी। फरमा बाबा कुरान ओको वे पर कुरान पढ़न वास्ते जुबान फरीद दी होवे सोना बनाने वास्ते जुबान फरीद दी जुबान लेकिन बाबा कुरान तो ओहो सी जड़ा मैं पढ़िया ओहो तू पढ़िया पर ये भी तस्वीर भी तो फरीद दी होवे ना जुबान भी बोलो बोलो जुबान भी फरीद अल्लाह वालियां दा मकाम ये कितने रुतबे ने कुरान पढ़न वालियां दे जड़ा कुरान पढ़े अमल करे फूक मारे ते मिट्टी सोना पिया बनता
एडिया अजमत ने मलिक अरब साहब ख्याल कराया जी, हजरत साहब का भी उन्होंने रबता शाबता रखा जी। अच्छा कुरान पढ़ने वाले एडी मुकाम ते जिहड़ा हफ्ते कुरान है फिर बोलो सुभान अल्लाह, उच्ची फिर आको सुभान अल्लाह। हज़रत सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला नूं रवायत करदे ने, मिदाले माशर दा दियाला वे नफसा नफसी दा आलम सवाने दे तू करीब सूरज जमील तांबे नालू तत्ती होएगी, बराबर तू नसेगा यार यार तू नस जाएगा, मां बेटी तू बाप पुत्र तो जमात ही कहेगी। अल्लाह ताला फरमाएगा फरिश्तियों या अल्लाह की हुक्म है, फरमाया हाफिज़े कुरान नूं बुलाओ ना जरा, आ सुन हाफिज़े कुरान आन ये सुनना है जिन्हों रब आवाज देंदा होवे नहीं हौली हौली सुभान अल्लाह। ये बखरी गल है, डॉक्टर साहब के खानदान ने आप साहब की कदर नहीं की, भरा ने अपने अपना काम है गल आख देनी, इन आप दे पुत्र दे पिछे आके तरावियां नहीं पढ़िया गल है ना। ये साढ़े वास्ते ये भी एक बहस इबरत काम है, तो अफसोस वाली बात बन गई है। हाफिज़े कुरान की बड़ी शान है, ये उदो फखर करते होंगे। अब बात सुन मैं तुम्हें हदीस सुना लग्या, सही मुस्लिम निसाई की हदीस से पाक है, सुभान अल्लाह। अल्लाह ताला दे प्यारे महबूब ने फरमाया हाफिज़े कुरान एडे शान शौकत दे नाल ते कुरान करेगा रब्बुल आलमीन, मैं ऐस बंदे ते राजी हां तू भी राजी हो जा। अल्लाह फरमाएगा करीबा करीबा हाफिज़े कुरान रब दे करीब, या अल्लाह की हुक्म है, फरमाया पढ़ कुरान पढ़, या अल्लाह किवें, फरमाया जिवें दुनिया ते रह के पढ़िया, जिवें होवेगा कि एवें उत्थे वो सवा ने सूरज साए थले खलो के नहीं, इंज इशारा होएगा भी जन्नत दे बूहे खोल लो, जन्नत दे बूहे। अल्लाह फरमाएगा पढ़ अल्हम्दुलिल्लाह इत्थे कुरान पढ़दा जा, एक जन्नत दिया मंजिलां चढ़दा जा चढ़दा जा, जिते वन्नास दी सीना जाए जिन्ना कुरान पढ़े जिन्नी जन्नत मल लवे ओनी जन्नत दा तैनू वारिस बना देंगा, ओनी जन्नत दा मालिक। अल्लाह फरमाएगा लियाओ करामत वाला ताज, करामत कहते इज्जत मकाम वाला ताज, इहदे सिर ते सजाओ फरिश्तियो, या अल्लाह फरमाया जनती लिबास भी लियाओ इनू पहनाओ, हाफिज़े कुरान जनती लिबास पहना दिता, जमात आ जाएगी, इन्हां दे सरां ते ताज सजाओ, सरां ते ताज सजाओ, एदो फरिश्ते आ जाण अर्ज कर या अल्लाह एक केड़े नबी ने, आ लफज हदीस दे सुन, फरिश्ते पुछणगे या अल्लाह ए केड़े नबी ने केड़े, हाँ ए थोड़ी गल है तू पियां डिग्रियां शिगरियां नो वेख जिन्ना टुटियां सफा दे कुरान पढ़े तो उच्ची नहीं तुसी सुभान अल्लाह ना। फरिश्ते करदे ने रब्बुल आलमीन एकले तेरे लबियां दी जमात, अल्लाह फरमाएगा नबी नहीं ए हाफिज़े कुरान दे मां बाप ने जिन्ना दे सरां ते ताज सूरज की रोशनी नालों ज्यादा चमकन वाले चन्न की रोशनी नालों ज्यादा। फरमाया नबी नहीं ये वो मां बाप ने जिन्हां ने दुनिया ते रह के पुत्रां नूं हाफिज़े कुरान बनाया है, पुत्रां नूं आ चाचे मामे ने जन्नत चले गए जाते ही जिन्हां ने पढ़ेवे नूं कुरान हाफिज़े कुरान बनाया, इन्हां दी कदर भी करो, इन्हां दी हौसला अफजाई करोगे तो इन्हां दे जज्बे वधणगे। मैं आखिरी बात दोनों अर्ज करा, बड़ी मरूफ रिवायत है, ये कुरान है ना तो कुरान की शान सुभान अल्लाह। आशे ने लिखा ना बे कुरान नूरानी शीशा ते हक दा राह दिखावे, तुसी सुभान अल्लाह आखोगे तो पढ़ांगा, कहंदा के कुरान ले नूरानी शीशा ते हक दा राह दिखलावे, पढ़ सुन जो अमल कमावे ते सिद्धई जन्नत जावे। ईसा अलैहिस्सलाम दे
गहना कब्रस्तान गुजरे तो जो लंघे ना तो अल्लाह के नबी की शान वेख्या तो एक कब्र आग दियाँ लाटा तो छोले पिया भड़कन अजाब हो रहा अल्लाह के नबी खड़े हो गए वो बंदा बिच चीख रहा है अग बाल रही है कब्र अल्लाह के नबी सल इस्लाम गए अपना कम मतलब करके वापस परते ना तो वेख्या भी वह जी कब्र सी जिदे अग के भूके पे निकलते सन वो जन्नत की गुजार बनी हुई है जन्नत दिया बहारा जहन्नम दा गलावे वापस आया जन्नत दा बाग जन्नत दियां बहारां वजह की फरमाया ए गुनाहगार बदकार सियाकार या अल्लाह फिर इनाम कि में बैठ जाओ माशाल्लाह साहब नारा चल नारे तकबीर या अल्लाह माजरा की है जन्नत कि में बन गई फरमाया ए जो तो मरे है ना गुना नारा तकबीर नारा रिसालत नारा रिसालत नारा तहकीक नारा हैदरी उलमाए ले सुन्नत जो मर गया देखा पिछो घर बच्चा पैदा होने वाला सी मरन लग्या वसीयत की जो मैं मर जावा जे पिछो पुत्र होवे ओनू इंजील दा कारी बना बनागी अज वो पुत्र ये घर पैदा होया है उन्हें बोलना शुरू किया है इस बंदे दी नसीहत वसीयत दे मुताबिक इंदी बीवी ने अपने पुत्र नू अंजील दे कारी कोल टोरे ते कारी ने आज पढ़ाया है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ये ऊंची धस के आग सुभान अल्लाह अदर साहब सफर करके ने उन्हां दी थकावट ते दूर कर सो ना इन्हें पढ़िया बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जो उस्ताद ने पढ़ाया तोतली जुबान कदी मैनू कहंदा रहमान कदी कहंदा रहीम तू बड़ा मेहरबान है बड़ा रहम करन वाला ओ मैनू मेहरबान प्यागदा जी ओदी मेहरबानी आकल दे बदले मैं इनू जन्नत आता कर छड़ी मैं इनू जन्नत जी अंजील पढ़न वास्ते मुंडा जावे ते अब्बे नू जन्नत मिले ते जिस अब्बे दा पुत्र कुरान पढ़न वास्ते जावे ये सब्बे का पुत्र मैं सुनते रहते हो मैं तो तुसा मैं सिर्फ अदर साहब के आंत ही ग्रां में हाजिरी देनी सी नौकरी अल्लाह ताला जो कुछ बयान किया सुनना सुनाना कबूल फरमाए बिला ताकि खतीबे आले सुन्नत सरमाया आले सुन्नत मुनाजरे आले सुन्नत खतीबे पाकिस्तान हज़रत आलामा मौलाना करी अतार रहमान रिजवी साकिब रिजवी साहब साबिका वहाबी आप इंशाल्लाह अपना रूहानी बिजदानी खिताब फरमा के साडे दिलों नूं मसरूर फरमाणगे उन्हां दे आमल तों कबल मुहब्बत पर नारा लगाओ नारा तकबीर नारा रिसाले नारा तहकीक नारा हैदरी नारा हैदरी जश्न-ए-शान अजमत-ए-साहिब-ए-कुरान।